जैसे ही खाना खाकर आराम कर रहा था तभी मेरे दोस्त ने किया फ़ोन। ये उसका ट्रैक्टर और ये उसका छोटा भाई किशन जो लाया था हम लोग के लिए पानी पीने के लिए। फिर हम दोनों लोग चल दिए साथ में ट्रैक्टर को लेकर दुकान पे। फिर वहाँ पर हम लोग ट्रैक्टर लेकर पहुँच गए। ये वही दुकान है जहाँ पे ट्रैक्टर बनने वाला है। ये दुकान कसिया ओवरब्रिज पेट्रोल पंप के ठीक सामने है। फिर वहाँ से मेरे दोस्त ने लाया समोसा और पकौड़ी खाने के लिए। फिर मिस्त्री साहब ने किया चेक तो पता चला कि मोटर ही ख़राब है। फिर हम लोगों ने वहाँ से सामान लेकर चला गया यहाँ सोल्डिंग वाले भैया के पास। देखिए किस प्रकार सोल्डिंग कर रहे थे। इनका सोल्डिंग करने का तरीका ही थोड़ा अलग था। सोल्डिंग करने वाला हथियार देखिए कितना खतरनाक है। फिर वहाँ से हम लोग सोल्डिंग करा कर चले। वहाँ दुकान पर जाते ही पता चला कि बैटरी भी खराब है। फिर हम लोगों ने